हेलो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज हम जा रहे हैं दसम फॉल। फर्स्ट और सेकंड वीडियो में हम पैदल गए थे क्योंकि वो ज़्यादा दूर नहीं था। थर्ड वीडियो में हम स्कूटी से गए थे क्योंकि मैं, हर्षिता और पापा ही जा रहे थे। पर आज हम जा रहे हैं कार से क्योंकि फ्रेंड्स आज मैं, हर्षिता, पापा, सुदीक्षा और मम्मा सब जा रहे हैं इसलिए। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं। दसम फॉल बस पहुंचने ही वाले हैं और 10 किलोमीटर है। अभी हम लोग टाटा रोड में हैं, तो देखिए टाटा रोड का नज़ारा, व्यू। और अब हम लोग इसके अंदर जाएंगे और आपको भी दिखाते हैं कि दसम फॉल कैसे दिखता है। तो चलिए चलते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैं आपको बताती हूँ कि ये तो है दसम फॉल, पर ये तो नदी का नाम जो है वो है काशी नदी। Low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. Your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. तो फ्रेंड्स अभी हम दसम फॉल के नीचे ही एक पेड़ का छांव में बैठ के खाना खा रहे हैं। जब तक हम खाना खा रहे हैं तब तक आप दसम फॉल का व्यू देखिए।
तो फ्रेंड्स, आप देख ही सकते हो कि बरसात के दिन में फॉल में कितना ज़्यादा पानी होता है। और फ्रेंड्स, आपको इसका आवाज़ भी सुनाई दे रहा होगा। और फ्रेंड्स, राजगीर झारखंड में ऐसे बहुत सारे फॉल हैं, जैसे जोधा फॉल, कुंडुम फॉल, सीता फॉल। हम एक एक करके आपको सारे फॉल एक एक बताएंगे, दिखाएंगे और आपको बहुत नीट से ब्यूटी दिखाएंगे। और फ्रेंड्स, हम ज़्यादा अंदर तक नहीं गए क्योंकि बरसात के दिन में फिसलने का डर होता है, इसलिए पापा ने हमें मना किया। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताओ। अब हम भी अपने घर जाएंगे।